ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଁ ସୁଜିତ। ଆଉ ପ୍ରଥମେ ତ ଆପଣଙ୍କୁ ନମସ୍କାର ନେଇ ଆସିଛି। ମୁଁ ଆଜି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଇଂଲିଶ ଗ୍ରାମାର ଭିଡ଼ିଓଟିଏ। ତ ଆଜି ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ଯେଉଁଟାକି ଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ୍ ଆଉ ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ୍ ମଧ୍ୟରେ ଡିଫରେନ୍ସ କ'ଣ, ସେଥିରୁ କେମିତି କ'ଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଥାଏ। ତ ମୁଁ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଟ୍ରାଏ କରିବି ବୁଝିବା ପାଇଁ। ତ ଯେଉଁଥିରେ କି ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଗୋଟେ କଥା, ମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ୍, ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ୍, ଇଂଲିଶ ଗ୍ରାମାରରୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଥାଏ। ତ ସେଥିପାଇଁ ଏଇ ଚାପ୍ଟରଟି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ଆଜି ଆମେ ବେଶୀ ଜିନିଷ କିଛି ଦେଖିବା। ତ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଖାଲି ଗୋଟେ ହିଁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ, ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ସେୟାର କରନ୍ତୁ, ଆଉ ଯଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିନାହାନ୍ତି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମ ଟେକ୍ ଉପ ଲେଡ଼ି ଜଣଙ୍କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ ବି କରିଦିଅନ୍ତୁ ଏମିତି ସବୁ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବା ପାଇଁ। ଆଉ ଚାଲନ୍ତୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ପ୍ରଥମ ଜିନିଷ ଅଛି କି ଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ୍ କ'ଣ, ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ୍ କ'ଣ। ଏଗୁଡ଼ିକୁ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଓଡ଼ିଆ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ରେ ବୁଝିବା, ତ ତା'ପରେ ଆମେ କନଭର୍ଟ କରିବା ଇଂଲିଶ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍କୁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ମୁଁ ଏଥିରେ ନେଇଯାଉଛି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ। ମନେ କରନ୍ତୁ ରହିଛି ହରି, ଠିକ୍ ଅଛି, ହରି କହିଲା, ହରି କହିଲା, ତାପରେ କମା, ତାପରେ ଆସିବ ଇନଭର୍ଟେଡ଼ କମା, ମୁଁ ଭାତ ଖାଏ, ଠିକ୍ ଅଛି, ମୁଁ ଭାତ ଖାଏ, ଇଏ ଦେଖନ୍ତୁ ଆସିଲା। ତ ଏଇଟା କ'ଣ ରହିଛି, ଏଇଟା ହେଉଛି ଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ୍, ତା ମାନେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଏଥିରେ ହରି କହୁଛି, କିଏ କହୁଛି, ହରି କହୁଛି। ତ ସେଥିପାଇଁ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଲୋକ ଡାଇରେକ୍ଟ କହିଥାଏ, ଯେମିତି ମୁଁ କହିଲି, ମନେ କରନ୍ତୁ ମୁଁ ସ୍କୁଲ ଯାଏ, ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଏଇଟା ପୁରା ଡାଇରେକ୍ଟ ଅଛି। ଆପଣ କହିଲେ, ମନେ କରନ୍ତୁ ଆପଣ କହିଲେ କି ହଁ, ମାନେ ମୁଁ ଯେଉଁଟା କି ମାନେ ରାତି 9ଟାରେ ଶୋଇପଡ଼େ, ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ସେଇଟା ଡାଇରେକ୍ଟ ହେଉଛି। ବଟ୍ ସେଇ ପଏଣ୍ଟଟାକୁ ବା ସେଇ ସେଣ୍ଟେନ୍ସଟାକୁ ଆଉ ଜଣେ ଯଦି ମାନେ କେହି ଥାର୍ଡ଼ ପର୍ସନ୍ ବ୍ୟକ୍ତି କୁହନ୍ତି, ତ ସେଇଟା କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ହେଇଯିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ହେଲା ଡାଇରେକ୍ଟ, ତ ଇନଡାଇରେକ୍ଟରେ ଏଇଟା କନଭର୍ଟ କଲେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଯେଉଁଟାକି ହରି ସେଡ଼, ତ ଏଇଟା ମୁଁ ଓଡ଼ିଆ ଲେଖିଦେଉଛି, ଠିକ୍ ଅଛି, ତାପରେ ଆମେ ଇଂଲିଶରେ କନଭର୍ଟ କରିବା। ତ ଏଥିରେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ହରି କହିଲା, ଜେ ଲାଗିବ, ଆଉ ଗୋଟେ ଏଠି ଗୋଟେ ଆଡ଼ିସନାଲ ଏଟା ଲାଗିବ, ଯେଉଁଟାକି କଞ୍ଜକ୍ସନ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ଜେ, ଠିକ୍ ଅଛି, ହରି କହିଲା ଜେ, ତାପରେ କ'ଣ ହେବ, କମା ଉଠିଯିବ, ଇଏ ବି ଇନଭର୍ଟେଡ଼ କମା ଉଠିଯିବ। ତ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ହରି କହିଲା ଜେ, ତାପରେ ଇଏ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୁଁ ଅଛି, ଏଇଟା ଗୋଟେ କ'ଣ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ସର୍ବନାମ, ବା ଏହାକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ ଇଂଲିଶରେ, ପ୍ରୋନାଉନ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ହଁ କି ନାହିଁ। ତ ଏଇଟା ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବ, କ'ଣ ହେଇଯିବ, ମୁଁ ଥିଲେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଯେଉଁଟାକି ସେ ହେଇଯିବ, ବା ଏଥିରେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଯଦି ଏଇଟା ଆଇ ଥାଆନ୍ତା, ଆଇ ତ ଅଛି ନା, ଯଦି ଇଂଲିଶରେ କନଭର୍ଟ କରିଥାନ୍ତେ ମୁଁକୁ ଆଇ କୁହାଯାଏ, ଆଇ ଥିଲେ ହି କିମ୍ବା ସି ହେଇଥାନ୍ତା। ତ ଯେହେତୁ ଏଥିରେ ମୁଁ ଅଛି, ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ସେ, ସେ ଭାତ ଖାଏ, ଠିକ୍ ଅଛି, କିଛି ନାହିଁ, ଜଷ୍ଟ ଏତିକି ହିଁ, ଆଉ କିଛି ବି ନାହିଁ। ଯେତିକି ଆପଣ ଯଦି ଭୟ କରୁଥିବେ କି ଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ୍ କ'ଣ, ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ସ୍ପିଚ୍, ତ ଜଷ୍ଟ ଏଇଟା ଖାଲି ଏମିତି କନଭର୍ଟ କରିକି ଲେଖିବାର ଅଛି, ଆଉ କିଛି ବି ନାହିଁ। ତ ଆମେ ଏବେ ଟ୍ରାଏ କରିବା ଯେଉଁ ପ୍ରଥମ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଦିଆହେଇଛି, ତ ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ କ'ଣ, ଇଏ ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରଥମେ ରହିଛି ଯେଉଁ କହିଲା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ମାନେ ସେଣ୍ଟେନ୍ସର କ'ଣ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବାହାର ରହିଛି କହିଲା, ତ ଏ କହିଲାଟା କ'ଣ, ଏଇଟା ହେଲା ରିପୋର୍ଟିଂ, ରିପୋର୍ଟିଂ ଭାର୍ବ, ଓକେ, ରିପୋର୍ଟିଂ ଭାର୍ବ, ଏଇଟା କହିଲାଟା ରିପୋର୍ଟିଂ ଭାର୍ବ। ତା ସହିତ ଏଥିରେ ଯେଉଁ ରହିଛି ଇନଭର୍ଟେଡ଼ କମା ଭିତରେ, ଏଇଟା କ'ଣ, ଏଇଟା ହେଇଯିବ ଯେଉଁଟାକି ରିପୋର୍ଟେଡ଼ ସ୍ପିଚ୍, ରିପୋର୍ଟେଡ଼ ସ୍ପିଚ୍, ଠିକ୍ ଅଛି, ଏ ଦୁଇଟା ମନେ ରଖନ୍ତୁ ଆପଣମାନେ। ତ ଏଇ ସେଣ୍ଟେନ୍ସରେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଏଇଟା ହେଲା ରିପୋର୍ଟିଂ ଭାର୍ବ ହେଇଯିବ, ତାପରେ ମୁଁ ଯେଉଁ ଭାତ ଖାଏ ଏଇଟା ହେଲା ରିପୋର୍ଟେଡ଼ ସ୍ପିଚ୍, ଏହା ଆମେ ଜାଣିଗଲୁ। ତା ସହିତ ଏବେ ଆମେ କନଭର୍ଟ କରିବା ଏଇଟାକୁ କ'ଣ, ଇଂଲିଶରେ କରିବା ପାଇଁ। ତ କେମିତି କରିବା, ଦେଖନ୍ତୁ ହେଇଯିବ ପ୍ରଥମ ଯେଉଁଟା ଇଣ୍ଡା ସରି ପ୍ରଥମ ଯେଉଁ ରହିଛି ଡାଇରେକ୍ଟ ରହିଛି ଏଇଟା, ତ ଡାଇରେକ୍ଟଟାକୁ ଆମେ କେମିତି ଲେଖିପାରିବା, ହରି, ହରି ସେଡ଼, ତାପରେ ଆସିଲା କମା, ତାପରେ ଇନଭର୍ଟେଡ଼ କମା, ମୁଁ ଭାତ ଖାଏ, କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଯେଉଁଟାକି ଆଇ, ଆଇ ଇଟ୍ ରାଇସ୍, ହଁ କି ନାହିଁ, ଆଇ ଇଟ୍ ରାଇସ୍, ତ ତାକୁ ଜଷ୍ଟ କନଭର୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ ଇନଡାଇରେକ୍ଟରୁ ଇନଡାଇରେକ୍ଟକୁ, ଯେଉଁଟାକି କ'ଣ ହେଇଯିବ, ସେଇ ହରି, ହରି ସେଡ୍, ଆଇ ଇଟ୍ ରାଇସ୍, ତାପରେ ଯେ ଜାଗାରେ ଆମେ କ'ଣ ଲେଖିପାରିବା, କମା ହେବନି, ସରି, ଦେଟ୍ ହେଇଯିବ, ହରି ସେଡ଼ ଦେଟ୍, ତାପରେ ସେ ଭାତ ଖାଏ, ସେ ଭାତ ଖାଏ, ତା ମାନେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଦେଖନ୍ତୁ ହି ଇଟ୍ସ ରାଇସ୍, ସେ ଭାତ ଖାଏ, ଏଇଟା ସେଇଟା କ'ଣ, ସେଇଟା ହେଲା ତୃତୀୟ ପୁରୁଷ ଏକବଚନ, ତ ସେଥିପାଇଁ ଇଟ୍ସ ହେଲା, ଓକେ। ତ ଇଏ ହେଇଗଲା ଆପଣଙ୍କର କମ୍ପ୍ଲିଟ୍, ଯେଉଁଟାକି ଡାଇରେକ୍ଟରୁ କନଭର୍ଟ କରିଦେଲେ ଇନଡାଇରେକ୍ଟ। କେତେ ସିମ୍ପଲ ଆପଣ ବୁଝିପାରିଲେ, ଜଷ୍ଟ କିଛି କିଛି ନାହିଁ, ଏତେ ସିମ୍ପଲ ଆପଣ ବୁଝିପାରିବେନି। ଏଠି ଖାଲି ଡେଟ୍ଟେ ଲାଗିଲା, ତାପରେ ଆଇ ଜାଗାରେ ହି ହେଇଗଲା, ତାପରେ ତାର ତା ଅନୁସାରେ ଟେନ୍ସ ତା'ର ବଦଳିଗଲା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏମିତି ହିଁ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଆସିବ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ମାନେ ଏଇଟା ମୁଁ ସିମ୍ପଲ ଦେଲି, ଏ ଛଡ଼ା ଆହୁରି ବଡ଼ ବଡ଼ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ବି ଆମେ ନେବା କେମିତି କ'ଣ କନଭର୍ଟ କରିବେ। ତ ନେକ୍ସଟ ରୁଲ୍କୁ ଆମେ ଯିବା, ଯେଉଁଟାକି ଆମେ ସିମ୍ପଲ ଜିନିଷ ଏଥିରେ ଜାଣିଲୁ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟେ କଥା କି ଏଥିରେ ରୁଲ୍ କିଛି ରହିଛି, ତ ରୁଲ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଆମକୁ ଫଲୋ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ, ତ ତା ପୂର୍ବରୁ ଆମକୁ ନିହାତି ଜାଣିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ ସେ ରୁଲ୍ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ ରହିଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଇଏ ରହିଛି ରୁଲ୍, ରୁଲ୍ ନମ୍ବର ୱାନ୍, ଏଥିରେ କ'ଣ ରହିଛି, ଯଦି ଦେଖିବେ, ଯଦି କ'ଣ ରହିଥାଏ, ରିପୋର୍ଟିଂ ଭାର୍ବରେ, ଠିକ୍ ଅଛି, ରିପୋର୍ଟିଂ
रिपोर्टिंग भार रे कौन हम कौन रही था देखत कि सेज टू थाए ठीक है सेज टू थाए कि कौन रही थी सेट टू थी तो सेज टू थे कौन हो देखु टेल्स हो जी सेट टू थाए ठीक है तो यहाँ कौन होटा हो टोल्ड ओके ए दिन ए माने दुटा पॉइंट को आपको मन रखा पड़ो तो एथेर मुझे एग्जांपल दे दूसरी मन करूँ रही राम राम सेज टू मी देखो सेज टू मी आसला सॉरी सेज टू आस सेज टू अच्छी तो तापर कौन रही है ये डायरेक्ट स्पीच तो से कमा देखिए इनवर्टेड कमा आम लिखा नेक्स्ट सेंटेन्सटा को ठीक मन कर यू रन फास्ट ठीक तो सीए कौन कला देखु राम सेज टू मी से मत कहे यू रन फास्ट तुम्हें बहुत जोर से दौड़ ठीक है रन फास्ट तो एटा को जो आम कनवर्ट करवा कौन इनडायरेक्ट स्पीच रे ताले कौन हो राम आसीबो राम आसला मुझे सेज टू थे कौन हो टेल्स हो ठीक है सेज टू थे टेल्स हो तो कौन हो टेल्स तापर एटा आम टेल्स दिलु तापर मी लिखा आउ टेल्स पर टू लगे ना ठीक है मन रखुद सेज टू जगह टेल्स लिखीदेलु तापर कौन आम जानचु डेट लगे तापर यू रन फास्ट देखते ए प्रोनाउन रही यू यूटा कौन हो क्या कह मत कहना तो ए कौन हो आई रन फास्ट ओके तो ये आसला राम टेल्स मी दैट आई रन फास्ट ठीक है तो सी मत कहे जे मुझे दौड़े बस बहुत इजी तो ये थी जो रूल नंबर वन तो एथे आम जानगल टेल सेज टू जो थी टेल्स होती रही जाता सेट टू ता मैंने कौन होता देखते ए मन करूँ सेड सेड टू मी यू रन फास्ट तो एथे कौन होता ये ओनली टोल्ड होता राम सेड टू मी राम मत कहला यू रन फास्ट तुम्हें जो जोर दौड़ तो ये कौन हो राम टोल्ड मी दैट आई रन फास्ट ता मैंने से मत कहला जे मु जोरे दौड़े बोली किछ नाही ठीक अच्छे ये दुटा पॉइंट मन रखु तो ये थी रूल नंबर वन तो फ्रेंड्स एवं आम देखने कि रूल नंबर टू कौन रही है ये देखते रही जी रिपोर्टिंग भार्ब टी पास्ट थाए और रिपोर्टेड स्पीच रे यूनिवर्सल कि साइंटिफिक ट्रुथ आइडम और फ्रेज कि हैबिचुअल एक्शन कि हिस्टोरिकल फैक्ट थाए तेबे नो चेंज इन टेंस जो रिपोर्टेड स्पीच रे कौन सी चेंज टेंस हम ना ता मैंने देखते ये गोटे एग्जांपल आम नहीं जावा मन करूँ रही ही सेड रही ठीक है तो ही सेड तापर एथरे जोटा कि रिपोर्टेड स्पीच रे आम गोटे यूनिवर्सल ट्रुथ गोटे लगेद जोटा कि देखूँ सन राइजेस इन ईस्ट ओके जोटा कि से कहला सन राइजेस इन ईस्ट ता मैंने जोटा कि सूर्य कौ दिगरे उदय होते पूर्व दिगरे एक कथा अच्छी एटा गोटे यूनिवर्सल ट्रुथ हाँ कि तो एटारे आम जो डायरेक्ट रू इनडायरेक्ट करवा तो कौन हो देखो से ही सेड पर दैट लगे ही सेड दैट सन राइजेस इन ईस्ट तो किसी चेंज है कि किसी भी चेंज हेनी तो ये है कि ही सेड दैट सन राइजेस इन ईस्ट तो से कहला जे सन राइज हुए कौ दिगरे ईस्ट दिगरे तो ये आसीगला तो नेक्स्ट आम देखने आउ गए एग्जांपल एथे जब आप कौटा देखते हैबिचुअल एक्शन हैबिचुअल एक्शन ता मैंने कौन हो सेड मन कर ही सेड आई गो टू कॉलेज एवरी डे ठीक है तो से कहला आई गो टू कॉलेज एवरी डे से कहला मु कॉलेज जाए प्रत्येक दिन एटा हैबिचुअल एक्शन मैं प्रत्येक दिन सी स्कूल जाऊँगी तो यही जगह जब आप कन्वर्ट करेंगे वर्तमान डायरेक्ट रू इनडायरेक्ट को तो कौन हो देखूँ से ही सेड दैट से ही मैंने से ही कहला जे आई जगह कौन हो खाली प्रोनाउनटा चेंज हो प्रोनाउन बा सर्वनामटा हि से ओके हि सेड दैट हि गो पर हि रे गोज हो गोज टू कॉलेज एवरी डे तो सेम जिनस रहा किसी चेंज है कि चेंज है तो टेन्स रे किसी चेंज हेनी जिते बड़े कौन कौन थी जोटा कि यूनिवर्सल ट्रुथ कि साइंटिफिक ट्रुथ एथे आम गोटे नहीं जोटा कि आपपारे मैंने व्वाटर मैं डाउन वार्ड को कौन होता है फ्लो होता है व्वाटर अलवेज फॉलोज टू डाउनवर्ड हाँ कि नहीं तो सही जगह भी आपन से जिनसटा हम खाली बसईदे ये जहाँ भी हम ऊपर हेटाणी बसीदे तो सेमती रही हिस्ट्रिकल फैक्ट हिस्ट्रिकल फैक्ट रे भी आम गोटे नहीं जाए एग्जाम्पल जो थी ता भी आपने बुझीपर भल भाव ठीक अच्छे ये देखते रही मन करूँ रही इंडिया
इंडिया गॉट फ्रीडम इन 1947 ठीक अच्छे तो इंडिया केबे फ्रीडम पाइला बा केबे से स्वाधीन पाइला जो 1947 रे हाँ कि नहीं तो यहाँ गोटे कौन रही है हिस्टोरिकल फैक्ट रही तो यार किसी चेंज होबार ना तो कौन है जो देखो ही सेड दैट इंडिया गॉट फ्रीडम इन 1947 तो एथे भी किसी चेंज होबार ना ओके तो यह ही था बास जोटा कि रोल नंबर 2 आम जानीगलु तो फ्रेंड्स एबे आमे देखनो कि रूल नंबर 3 रे कोन रहिची ये देखंत रहिची जदी रिपोर्टिंग वैरिटी पास्ट थाए एवं रिपोर्टेड स्पीच रे कोन रहिता एई सब रहिता तो कोन सब रहिता रिपोर्टेड स्पीच रे दी प्रेजेंट सिंपल रहिता तो ताले कोन हे जिवो जते आमे इनडायरेक्ट को कन्वर्ट करबा सेटा पास्ट सिंपल हे जिवो आउ जदी ता पास्ट सिंपल रहिता ताले कोन हे जिवो पास्ट परफेक्ट हे जिवो आउ जदी सेटा पास्ट परफेक्ट रहिता तो कोन हे जिवो नो चेंज तार किछि बा चेंज होबोनी ओके ता त रहिची जदी रिपोर्टेड स्पीच ट्रिप प्रेजेंट प्रोग्रेसिव था है, तो सेटा हिजो पास्ट प्रोग्रेसिव तो जदी सेटा पास्ट प्रोग्रेसिव था सेटा हिजो पास्ट परफेक्ट प्रोग्रेसिव तो तापर जदी रिपोर्टेड स्पीच टी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस रहिता है तो सेटा हिजो पास्ट परफेक्ट टेंस तो एथरे गोटे एग्जांपल आमे जो प्रथमे तापर आमे बुझी परबा एथरे कोन हिची देखंतु मन करंतु रहिची ही सेड ये देखंतु रिपोर्टिंग वर्ब आमे जानचू पास्ट रहिची एटा पास्ट रहिची ही सेड तो ही सेड कोन हिजो मन करंतु ही सेड ही सॉरी He said, I took, dinner. Okay. तो से कोइला I took dinner. ता मैंने मुँ dinner खाई सार लेने की मैं dinner नहीं सार लेने. ठीक है. तो he said, I took dinner. ऐटा कुछ रही ची? ऐटा रही ची direct रे. तो जब तो हम convert करी पा indirect को. तो कौन हो बा देखो तू indirect जब तो हम convert करी हा. कौन है जी वो? He said. That I जगह pronoun जोड़े चेंज हिज वो कौन हिज वो he तापर एटा कौन कौन थे रही I took dinner एटा रही past simple एटा तो एटा कौन एटा को जो reported speech रे एटा रही था तो कौन हिज वो past perfect हिज वो तो ताहले I took dinner को आमे जो convert करे past perfect को कौन हिज वो he had taken dinner okay He had taken dinner. तो एमिति आपण ने करि परबे ता माने देखंतु कोन हेला ही सेड दैट ही हैड टेकन डिनर तो से कोला जे से ऑलरेडी माने डिनर खाइ सारचो डिनर नै सारचो ठीक छ तो ये हेला यार राइट आंसर तो ये थिला तो नेक्स्ट टाइम देखिनो कि प्रेजेंट प्रोग्रेसिव थिले पास्ट प्रोग्रेसिव हमें केमिति करि परबा तो जस्ट एटा को कोन करबा देखंतु एटा को मु लिभै दउ छी तो एटा हमें लिख परबा ही सेड आई एम टेकिंग डिनर ता माने मु डिनर नउ छी मैं डिनर खाऊ जोटा कह जाए ठीक है आई एम टेकिंग डिनर तो यहाँ कौन हो देखो यहाँ को आम एटा कौन रही प्रेजेंट प्रोग्रेसिव यहाँ कन्वर्ट करें पास्ट प्रोग्रेसिव बर्तमान कहीं प्रेजेंट प्रोग्रेसिव थी पास्ट प्रोग्रेसिव हो तो कौन हो देखो ही सेड दैट ही हैड न लिखिकी आम कौन लिखिपर पास्ट प्रोग्रेसिव हेल्ले व्वाज हो व्वाज टेकिंग डिनर ए डिनर छाड़ दीजिए ठीक है डिनर ओके देखले ना हेगला जोड़े कि ही सेड दैट ही वाज टेकिंग डिनर ओके से कहला जे से डिनर नौला बोली डिनर खाऊला बोली तो एमती आपण ने जोटे कि कन्वर्ट करें जहाँ भी थी तो जोटे कि एटा भी आपड़ जब ट्राए करेंगे प्रेजेंट परफेक्ट जो थी मन कर प्रेजेंट परफेक्ट कौन था प्रेजेंट परफेक्ट धरत रही आई हैव टेकन डिनर था मन कर आई हैव टेकन डिनर था मैंने ऑलरेडी खाई ठीक है मैंने जोटा कि डिनर खाई सारी परफेक्ट प्रेजेंट परफेक्ट रही तो यहाँ कन्वर्ट करवा आम कौन पास्ट परफेक्ट कन्वर्ट कले कौन हो देखो ओनली हैव जगह हेड होपर आउ सब किसी ठीक रही ठीक है तो ये थी जोटा कि मैंने रूल नंबर 3 तो आम जान लु जोटा कि बेसिक जिनस मैंने डायरेक्ट स्पीच आउ इनडायरेक्ट स्पीच तो मुझे आशा करुँ आपर यही लेवल जी सब एग्जाम मैंने एग्जाम क्वेश्चन आसो तो आप सल्व करेंगे ता सहित नेक्स्ट टाइम आम जा मैंने डिफरेन्ट टाइप रो अलग अलग किसी रूल रही टी हार्ड लेवल रो तो नेक्स्ट पार्ट आम देखा जोटा क्वेश्चन क्वेश्चन टाइप रही आप डायरेक्ट स्पीच रमी आप इनडायरेक्ट को करेंगे ठीक है तो यहाँ थी भिडियोटे तो से गोटे लाइक कर दिंतु सेयार करूँ और जब सब्सक्राइब करना आम टेक अपडेट जन को सब्सक्राइब भी कर दिंतु ता सहित थैंक यू फॉर वाचिंग।